अरे हल्क, घर की दीवार गिर गई। अब क्या होगा? हल्क, तू कुछ कर। दादी, मैं तो थेनोस मिस्त्री को बुलाकर लाता हूँ। आप परेशान मत हो। दादी, मैं आपके घर की दीवार बिल्कुल पहले जैसी ठीक कर दूंगा। अरे करम जले, बेवकूफ। जब दीवार बनाना नहीं आता तो क्यों खराब कर दिया?